thank you, Arjun. Thank you. You know what? You know what? Your energy is so contagious that, you know, look at that. Look at that. Everybody, big round of applause for Arjun. So, Arjun, as you can already see, people are really, we all are really happy to see you here. So, what do you have to say about MTV Nishad Season 2? Well, firstly, thank you for having me. Thank you, MTV. जब पार्ट वन चलता है तो पार्ट टू में आने में बहुत आसानी होती है तो आई थिंक एज एन एक्टर आई एम रियली हैप्पी टू बी एसोसिएटेड विद निषेद एंड सीजन टू इट जस्ट शोज द पावर ऑफ आवर यूथ व्हेन दे लैच ऑन टू वॉचिंग समथिंग टू वांट टू स्पीक अबाउट समथिंग टू हियर अबाउट समथिंग टू डिस्कस समथिंग सो आई एम रियली रियली ग्रेटफुल फॉर दिस अपॉर्चुनिटी टू अफिलिएट टू बी एन एलाय एज यू सेड आई थिंक सर्टन सब्जेक्ट्स आर नॉट स्पोकन अबाउट दैट ईजिली और दैट फ्रीली इवन दो दे शुड बी स्पेशली फॉर आर यूथ बहुत चीज़ों में टैबू आ जाता है या फिर अरे कैसे बात करेंगे अवॉइड कर देना चाहिए सो व्हेन यू हैव अ शो लाइक दिस व्हिच आई डिड सी अ सिजल रील एंड कॉन्ग्रेचुलेशन टू ऑल ऑफ यू बिकॉज हम थोड़े बड़े हो जाते हैं ना तो वी ऑल्सो फील एज एक्टर्स और एज परफॉर्मर्स डू वी डाइव इन टू दिस बट देयर इज अ सर्टन फियरलेसनेस विद दिस मटीरियल द सीजन दैट्स गोइंग टू कम आउट देयर आर सर्टन टॉपिक्स दैट मस्ट बी ऑलवेज स्पोकन अबाउट सो आई एम रियली हैप्पी that there are newcomers, there are young people working, like-minded people working to tell stories that really connect with the audience that watches the show. At the end of the day, I always feel aapko kabhi kabhi youth se baat karne ke liye khud youth ka hi istemal karna padta hai. Main ab buzurg hone wala hu, mere safed baal aana chalu hone wale hain. So it's really nice to see that, to be able to speak about mental health, physical health, emotional health. You know, you go through so much when it comes to these subjects like sex. It's not easy to confront it with your... even your friends, even your family, even people who you normally would confide about a million other things. These are those few things ki aap bolte ho, chhodo yaar, let's not get into it. And wo chhodo yaar ka time chale gaya because why should we not be free to talk about everything under the sun? Hum log baki sab baatein kar lenge, hum log social media pe sab kuch post kar lenge, hum log sare wishes kar lenge, lekin jab zarurat hoti hai in zaruri cheezon ki baat karne ki, to I think this is a great platform to allow the youth in our country, and there is a lot of conversation that is due to be had. So I'm glad that this show and MTV by me just being at over here today, if I can spread the message for maybe a few more people to watch it, I think the conversation starting is very important. Baaton baaton se hi logo ko ek, I would say, you feel at ease. I think what's important is you don't need to be worried ki yaar hum kuch galat soch rahe hain ya galat bol rahe hain ya galat kar rahe hain. We are a very curious population and the numbers speak for itself. I think in all fairness and in all genuineness, I think I'm just glad to be part of a movement and a cause which speaks about so much more than just entertaining, but also starting a conversation. So thank you, MTV. And the show is going to be out this weekend. It's going to be out on MTV and then it's going to be on Voot whenever you guys want to watch it. Saturday, Sundays, if I'm not mistaken, it's 8 p.m. So I'm really happy that I'm going to be here promoting it, talking about it and allowing a platform perhaps for it to reach even more people than it already has with season one. So thank you, MTV. Thank you very much, Arjun, for those powerful words. And I'm sure the way you've spoken about it, a lot of youth is really feeling empowered already. What do you say, guys? How are you feeling now? Much better, right? So this is what happens, you know, when you get a support of youth icons like you. So youth feel a little more powerful and then they easily speak, right? I've never understood what a youth icon is, so I'm quite curious. So if, I don't know, for me, in general terms, what I believe, somebody who stands by for themselves, who talks about different topics like this freely, you know, so they are our youth icon, as simple as that. Yeah, we've been banned for speaking about taboo things in the past, but... Right now, Arjun, as you're here, the energy meter of the room is already high. I think it is the perfect time for all of us to see the promo of MTV Nishad Season 2. Let's watch that. Yes, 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 please. All right, can we see the promo, please? Priyar, played by Aryan Tandon. Can we have both of you on stage, please? Waise, aapse Pankaj, mujhe ek question hai. कि आपको लड़की के पास्ट रिलेशनशिप से क्या प्रॉब्लम है? कैन वी हैव माइक प्लीज? ये टॉपिक जो है, अब जरा सुनिए आप सभी। स्पॉटलाइट, ओके, ठीक है। नहीं, मतलब प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, बट इंडिया में अभी भी ऐसे काफी लड़के हैं जिनकी ऐसी थिंकिंग है. सो आई थिंक इस कैरेक्टर के थ्रू और इस शो के थ्रू हम उन लड़कों को ये मैसेज देना चाहते हैं कि प्लीज उस सोच को आप हटाइए. और अच्छा, तो आप ये मैसेज दे रहे हैं कि वो सोच को हटाइए, मतलब कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि आपकी
गर्लफ्रेंड है या वाइफ है, उनकी पास्ट रिलेशनशिप क्या है ना, राइट? आई थिंक दिस इज गोइंग टू बी रियली इंटरेस्टिंग, आई एम श्योर यू गोना वॉच इट. ओके, अब आपसे बात करते हैं. हमने सुना है आप इस शो में एक ब्लू फिल्म बना रही हैं. प्लीज, नो, नॉट एट ऑल. ये ब्लू फिल्म नहीं है, ये एक मिसकंसेप्शन है. मैं सेक्स पॉजिटिव और रिलेशनशिप के ऊपर फिल्म बना रही हूँ इस शो में. क्या हमारी सोसाइटी ना इन सब चीज़ों को एज अ टैबू देखती है, या दे फील कि इसके बारे में बात नहीं करना चाहिए. एंड आई पर्सनली, अनाया एंड आशिमा पर्सनली, आई फील कि पीपल शुड टॉक ओपनली एंड फ्रीली अबाउट इट, एंड इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन अ रिलेशनशिप. लेकिन हमारी सोसाइटी, एग्जैक्टली आई अंडरस्टैंड, बात गंदी बात है, लेट्स नॉट टॉक अबाउट इट. बट ये सोच, ये छोटी सोच हम बदलना चाहते हैं थ्रू दिस शो. करेक्ट. आई थिंक अभी जितने भी यहाँ पे लोग बैठे हैं वो बिल्कुल क्यूरियस हो चुके होंगे कि यार अब हमको तो देखना ही पड़ेगा, साथ में अपने पेरेंट्स, बड़े भाई बहन जिनको ज़्यादा हिचक होती है कुछ भी बात करने से, उनको भी दिखाना पड़ेगा ताकि इजीली हम कॉन्वर्सेशन तो कम से कम कर पाए. वैसे दिस इज वेरी ट्रू. सेक्सुअल हेल्थ की बात करने में आई डोंट थिंक सो कोई गंदी बात होती है. गाइस, व्हाट डू यू से? आई एम श्योर इट्स नॉट अ गंदी बात. व्हाट डू यू से? गुड. वी रियली लाइक दैट वॉइस. ये आवाज एक साथ ही बुलंद करते रहेगा. सो आई थिंक दिस इज गोइंग टू बी अ ग्रेट मैसेज. थैंक यू वेरी मच. एंड नाउ इट्स टाइम फॉर अस टू गो टू प्रेम नगर एंड कॉल अनदर न्यूली जय, जो है शराफत की दुकान, प्लेड बाय सचिन विद्रोही. ये क्लिप देखकर थोड़ा सेंटर में आ जाइए. ये क्लिप देखकर लग रहा है कि भाई छोटी जगहों पर जो होता है फैमिली बनाने का कुछ अलग लेवल का प्रेशर होता है. क्या बोलना चाहते हैं आप? बड़ी जगह की बात नहीं करूंगी. ये इंडिया में हर जगह ज्यादातर ये कि शादी हो गई है तो जल्द से जल्द पोता पोती एज यू वी हर्ड होना चाहिए, जल्दी फैमिली बढ़ा लेना चाहिए. बट वो इन सब बातों में ये भूल जाते हैं कि सब लोगों के एक सपने हैं. उन लोगों का ये सोचना है कि हम पहले कुछ बन जाए, कुछ हासिल कर ले, ताकि अगर बाद में जो फैमिली बढ़े, बच्चा जो भी आए उसके अच्छी तरीके से परवरिश हम लोग कर पाए. सो यस, क्या कहना है अजय? और इसीलिए हम शो में भी फैमिली प्लानिंग कर रहे हैं हम लोग, और अगर अनचाही प्रेगनेंसी हो भी जाए तो फिर हमारे पास सेफ ऑप्शंस तो हैं ही. करेक्ट. आई थिंक ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मैसेज है और हम सभी को देखना चाहिए कि आखिर क्यों, मतलब इतना जल्दी जल्दी फैमिली बनाओ, उसमें कितना कुछ, जिनकी शादी हुई है वो तो कुछ एंजॉय नहीं कर पाते, राइट? सो आई थिंक दिस इज अ गुड मैसेज. थैंक यू वेरी मच. नाउ वी हैव अ क्लिप. हाय जितांश, क्लिप देखा और एक्चुअली कुछ समझ में नहीं आया, क्या चल रहा है आपके रिलेशनशिप में? कई बार ऐसा हो जाता है लाइफ में कि 70% पॉजिटिव बॉयफ्रेंड मिल ही जाते. थोड़े से हंस रही हैं सारी लड़कियां, हंस रही है उधर. थोड़े कंट्रोल नेचर वाले कि कहाँ जा रही हो, क्या कर रही हो, किससे बात कर रही हो, तुम पहुंची तो तुमने टेक्स्ट क्यों नहीं किया. तो ये चीज़ें जो कि एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, इसमें बहुत जल्दी से आप ट्रैप तो हो जाते हैं लेकिन ईजिली निकल नहीं पाते, किसी को पता नहीं होता. सो उससे निकलना बहुत मुश्किल है पर नामुमकिन नहीं है. तो इसलिए ऐसे बॉयफ्रेंड्स को भी देखना जरूरी है ताकि ऐसे बॉयफ्रेंड्स ना बनाएं. वेरी इंपॉर्टेंट. हाँ, सो यहाँ पे इतनी सारी लड़कियाँ एकदम से ना जोन आउट हो गई है, मतलब कुछ सोचने लग गई. भाई रुको, सोच के डिसीजन लेना जो भी है. ओके, थैंक यू वेरी मच. मेहुल बिल्कुल सही है, अगर ठान लो तो कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. थैंक यू. ओके, वेरी इंटरेस्टिंग. अनुज शुभदा भगत, हेलो. हाँ, आर यू एन इन्फ्लुएंसर ऑलरेडी? No. So, because आपका लुक एकदम परफेक्ट लग रहा है, सो मैंने ये क्वेश्चन पूछ लिया. बट कमिंग टू द पॉइंट, आप मुझे ये बताइए, ये क्लिपिंग में बिल्कुल यही है. सो व्हाट डू यू हैव टू से अबाउट दिस? बिल्कुल यही होता है, यू नो, कि वी गेट टू मच इन टू द प्रोसेस ऑफ गेनिंग फॉलोअर्स, कि उसमें भाई खा रहे हैं कब है, सो रहे कब है, और फिर तो हेल्थ की लग जाती है, राइट? बहुत बार हम फ्लो में बहुत चीज़ें भूल जाते हैं. जैसे मेरे कैरेक्टर ने भी अपने सिम्टम्स को इग्नोर किया. सो आई वुड एडवाइस कि अगर आपके पास या आपको खुद सिम्टम्स हो रहे हैं, सो प्लीज़ प्लीज़ विजिट डॉक्टर्स एंड एक्सपर्ट्स. या वेरी ट्रू, वेरी ट्रू. सो एक बार ज़ोरदार तालियां हो जाए हमारी प्रेम नगर की पू के लिए. सो ये वाला स्टोरी आई एम श्योर काफ़ी लोग देखना चाहेंगे. एंड एग्जैक्टली, सो एज यू कैन सी दैट MTV निषेध सीजन 2 में सारे कॉन्वर्सेशन हो रहे हैं एंड वी ऑल नो अ वेरी कॉमन फ्रेज विच इज़ हेल्थ इज़ वेल्थ. नॉट जस्ट इन शो, लाइक एनी वेज वी शुड नॉट इग्नोर हेल्थ. स्ट्रेट अप गो टू द डॉक्टर, डायग्नोस इट एंड गेट इट ट्रीटेड एंड गेट ऑल राइट. अर्जुन कपूर, Hey,
Hello, Arjun. Wow, my day made. I can't really express what I'm exactly feeling. वही हम जो सवाल पूछेंगे आप जो भी जवाब देंगे इनसे थोड़ी पावर मिलेगी और ये खुल के बोल पाएंगे. सो अर्जुन, आई हैव क्वेश्चंस फॉर यू. कैन वी स्टार्ट? Confess, I'm very nervous now. And I'm more nervous because I think the work that we do as actors sometimes is not powerful, as powerful as watching something that other people have done so fearlessly. So I'm very nervous about being at the same thought process, at the same level, so it can translate and people actually get my messaging also through this. Meri actually kaafi phati hui hai. Bahut dino se itna sach bolne ki zarurat nahi padi hai. ओके ओके. सो आपका जो भी फीलिंग हो, यहाँ पे हम सब बहुत खुश हैं आपको यहाँ देखते हुए, क्योंकि अभी तक हम आपको इतना स्क्रीन पर देखते थे और अभी मैं आपको सबके सामने बोला आप ऐसे सामने से ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं. स्क्रीन पे तो लगते ही है, बट ऐसे सामने से तो कुछ ज़्यादा ही खूबसूरत लगते हैं. क्या करता हूँ, लोगों को पर्सनली जाके मिल लेता हूँ ताकि एक्टिंग वैक्टिंग छोड़ देता हूँ. मैं बस लोगों के घर पर नॉक करके हाय कैसी हो अब. सो आई They'll just sell more tickets, I think, eventually in life. I don't know that, but trust me. Problem tha, pehle main bahut mota, bahut pareshan tha apni life se. Phir uske baad actor bana, phir se mota ho gaya, phir pareshan ho gaya, ab jaake patla hua. So I think that's why you're enjoying the way I'm looking right now. But thank you for that. Anyway, choice. Meri vibe to ekdam high ho gayi, yahan pe sabki ho gayi hai. Chalo, ab do question puch hi lete hai, Arjun sir. Do hi na. क्या पता अभी वहाँ से कुछ कोई पूछ ले, बट नहीं दो ही है टू बी ऑनेस्ट. ओके, नाउ अर्जुन, हाउ स्ट्रॉन्गली डू यू फील फॉर दीज टॉपिक्स एंड द मैसेजिंग वी वांट यंग पीपल टू अंडरस्टैंड? यार, आई थिंक एनीबडी दैट इज लिविंग इन सोसाइटी टुडे एंड नॉट ओनली विद इन आवर कम्युनिटी, जैसे आपने कहा बड़े शहर छोटे शहर ये सब एक सेकेंड के लिए हटा देते हैं. आई जस्ट फील in I think in Juhu, if you go out right here also, all these topics will still be taboo in discussion. In kuch ghar pe hoga ki baat kar sakte, kuch ghar pe hoga nahi kar sakte. To wo jab nahi kar sakte, wo kyun nahi kar sakte? Kya wo soch vichar ki dhara itne saalon se bani hui hai un parivaron mein ki aap tod nahi pa rahe ho? As a child, do you not feel confident that you can sit across your parent and speak about sex? Because aapki evolution wahi se hui hai. Agar sex nahi hota to aap ya nahi hote, wo bhi ya nahi hote. So relating is a small thing. It's not about that. It's about I wonder. Main sochta hu ki I'm very lucky. I was able to sit across my parents and talk about things. I'm open enough to talk to my sister about her life. I have a lot of sisters. In all these stories, like when you speak about a boyfriend that's behaving a certain way, when you speak about hiding something that you're going through. It doesn't always have to be TB. वो TB ही नहीं होता, कुछ भी हो सकता है. आपको लगता है कि सोसाइटी नहीं समझेगी, क्यों नहीं समझेगी? Why should you become different because you're going through something? When it comes to somebody who believes in premarital sex is wrong, why is it wrong? As in, why are we not talking about these things? To understand, आप अपना नजरिया तो बताओ क्यों? ये क्योंकि समाज ने बोल दिया इतने साल पहले, इसलिए गलत है? ये तो जायज बात नहीं है. क्योंकि लड़की अच्छी या बुरी तब नहीं होती when she's had premarital If you're a consenting adult, you're allowed to do whatever you want. If you're a curious young person, you're allowed to do what you want. It's a free life. And you should be able to have your parents and the family members understanding that this is your time to discover and learn. Of course, we can always tell you our experiences, so we can prepare you so you're aware. But a lot of people don't want to talk about their own experiences because they feel scared about it. So an elder person might not tell the young ones around, ki mere saath ye hua tha. So you're aware, you will learn out of conversation. आप कैसे सीखोगे या समझोगे कि यार एक बॉयफ्रेंड या एक पार्टनर आप पे अगर when there was that film Pink, no means no. If somebody has God forbid been in that situation, if you don't go and confide in your friends, in your community and tell them मेरे साथ एक चीज हुई, आपके साथ कभी ऐसा होगा, you should be able to move away from that. How will the other person become more knowledgeable or more understanding or feel safe and secure कि मैं आपसे आके बात कर सकता हूँ, मैं इनसे जाके बात कर सकता हूँ? बात करना गलत कभी हो ही नहीं सकता. To relate to a topic is one thing, पर उसको अपने अंदर दबा के रखना is pointless. So, all these topics, consenting adults having different issues on sex, a man believing कि अगर if a woman has had sex, she's not looked at a certain way, that's stupid. But we have to understand why that man is feeling that, when we should be able to explain to him that you do what you want is right, what she does is wrong. How? What इसका logic क्या हुआ? If you're not well, How do you feel that you will not be shunned by society? Why should you be shunned by society in today's day and age where you have the best health treatment coming forward? If your parents and your family members and your friends cannot help you reach there because you are feeling scared, and why do we always care about what people think? We should do what is right for our people, the few ones that you love. If you can't be open with them, fir point nahi hai na zindagi ka. So
any topic beyond this also. I mean, when I see the music video also, there are so many topics in that music video. It is about the choice of your sexuality, the way you want to dress, the way you want to be, what you want to speak about, what you don't want to do. Why should it always be that we have to follow norms? These norms were set by whom? By us only. Wo kuch saal pehle the, aaj duniya alag hai, aaj samaj alag hai, aaj soch vichar ki dhara alag hai. So we have to learn to be open. And the biggest problem is the more we are growing, the more we are getting closed. Because humko lagta hai ki hum kuch chhod denge ya kuch chhoot jayega. You know, we lose something. Why should we lose something? Why should we lose something? Why is it so wrong? It's absolutely fine to be flawed. It's absolutely fine to have a thought that you might be confused about. I'm not saying it is wrong to be. It's not wrong to be afraid. But it is wrong to use that fear to walk away and hide. The fear and the feeling of afraid is very normal. Meri aaj phat rahi thi, to aake baith ke baat karna. But iska matlab ye nahi ki main bhag jaun. Correct. When situations arise, you have to have people around. You have to have some confidence. You have to have the ability to believe that other people will understand. I feel safe in this environment because I know I'm speaking to a demographic that understands me. Perhaps I would not speak so openly in another. Why is that? Because unfortunately, and I know it's a very long answer. No, we are all yours, literally. I think वहाँ पर सारे लोग बिल्कुल गौर से सुन रहे हैं और I think ये बहुत important point है कि conversations करना पड़ेगा. तो मुझे सिर्फ मैंने आपको पहले ही कह दिया, आप सामने ज्यादा खूबसूरत लग रहे हैं, तो that's not their problem. उन्हें आपको पहली बार देखने को मिला है तो या बहुत अच्छी तरह आसानी से बोल सकते हैं, we'll post something, we'll tweet something, we'll speak about it and say we relate to it. But how much are you doing within your own community is the question. How much are you doing within your circle is the question. वो दिखावा है कि मैं रिलेट करता हूँ यार, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. जब आपके घर पे कुछ होता है आप सेम रिएक्शन देते हैं? नहीं. वो प्रॉब्लम वो है, वहां पे होती है कि तीसरे के घर पे हो रहा है, नहीं यार उसे नहीं करना चाहिए था. अपने घर पे हो जाए तो कैसे हिम्मत हुई तेरी ये करने की. दैट्स बीइंग अ हिपोक्रेट. दैट्स वो आप यू आर नॉट एक्चुअली ओपन टू थिंग्स हैपनिंग अराउंड यू एंड बीइंग द सेम पर्सन. आप किसी और के लाइफ देख के बोलते हैं वो लड़के ने ना बहुत गलत किया. कल को आपकी बहन किसी के साथ डेट पर जाए, इसकी मजाल कैसे हुई? बाय. एक चीज होता है कि मैं बोल दूं कि हाथ साफ करने चाहिए ना खाने के पहले, और फिर मैं हर रोज खाना खा रहा हूँ बिना हाथ साफ के, तो it's exactly as simple as that. Actually, whatever Arjun has said, and the most important, the crux of it, what I have understood is, we should start the conversation. You should not depend on people ke koi aur baat karega. Uske ghar mein baat ho rahi hai, toh aap hi shuru kijiye, right? Aapko lag raha hai mummy papa nahi sun rahe, aap hi conversation shuru kijiye. Break the taboo. Itna aasan nahi hota, wahi problem hai. And I think somewhere the youth is still ready to talk, but we also need our older generation to be open to listening. To just sit across the table and have a conversation. I'm sure there are a lot of people here who would be thinking about that. कि यार ये तो बोल रहा है जाके बात कर लो, उधर रैप्टा पड़ जाएगा, सीधा जाएंगे. Absolutely. तुम्हारा सोशल मीडिया बंद आज से, बहुत इंस्टाग्राम पे हो, बहुत यहाँ हो, वहाँ हो, करेक्ट. I think a show like this or a conversation like this at this age we can speak about it, but we also need the other people from the other age groups to come and listen and understand and perhaps pay a little attention. Because that's how you'll be able to improve the conversation. Communication is the key in these situations. I think that's the way out. And you know, MTV Nishedh season 2, when you'll watch it, make sure you watch with your parents or elder ones in your house, right? Usse kya hoga na, shayad thodi, puri tarah ke se nahi, but thodi thodi, dheere dheere karke, na, baby steps. Khulapan to aayega aapke gharo mein, aapki families mein. So I think this is going to be a revolutionary step. So do that, right? So Arjun, I have one more question, which is, so now you have to share. Main chota answer dunga, I promise. नहीं, हमें आप दिल खोल कर जो आंसर दे रहे हो हमें बहुत अच्छा लग रहा है. सो वट एवर यू लाइक. ओके, सो दिस वन इज, डू यू हैव एनी टिप्स फॉर यंग पीपल ऑन वेयर दे कैन फाइंड मोर इन्फॉर्मेशन अबाउट सेक्सुअल हेल्थ? एनी टिप्स? वॉच सीजन 2 ऑफ निषेध. एब्सोल्यूट. मैं टिप्स देना पसंद नहीं करता, बिकॉज ये सवाल हमारे मीडिया के दोस्त भी कई बार पूछते हैं कि टिप्स क्या देना चाहोगे. आई थिंक बातचीत, आई डोंट थिंक आई शुड बी एडवाइजिंग, आई थिंक आई शुड बी टेलिंग यू ऑल कि जस्ट बी ओपन. ये सारी चीज़ों के बारे में बात करते रहो. किसी को कुछ बताना हो तो निषेध सीजन 2 दिखाई दो, सीजन 1 भी दिखा देना साथ में, इफ़ यू वॉन्ट टू स्टार्ट अ कॉन्वर्सेशन. द पॉइंट इज टू स्टार्ट कॉन्वर्सेशन एंड देर इज नो टिप फॉर दैट. यू हैव टू जस्ट समटाइम्स टेक दैट चांस. Start the conversation. That is the word. And on that note, thank you very much, Arjun. It was wonderful listening to you. Everybody, a huge round of applause for one and only Arjun Kapoor. And now, Arjun, please be here. I'll request the cast of the show to join you here. Now we are doing the Q&A.
So I request all the cast of MTV Nishad Season 2 to please join Arjun Kapoor on stage. Come, yes, everybody, the whole cast. Okay. Oh my God, look at that. What a beautiful gesture by Arjun Kapoor. Everybody, one more time, a big round of applause. I'm very sitting. This is so sweet of him. Ab tu baith ja. And what, this was a really beautiful delight to watch this happening. So everybody, now So now we open for the Q&A. Media family, you're open to ask the questions to the cast. Hi, here Arjun Runa. Hi. Beach mein. Ab dekho samne dekhi idhar. Arjun, aapki aankhon mein dekhu uske baad. Nahi bhai, ghar jana hai. Acha. Kyun aankhon mein dekh lo, aap ghar nahi jaoge? Nahi, main chali jaungi, ghar wale bhi aa jayenge. Oh. चलिए पूछिए. चलिए जोक्स अपार्ट, एक तो ये बहुत यूथ से ओरिएंटेड है, लेकिन इससे कॉलेज में ही करने के पीछे कोई कारण, कॉलेज के कुछ कोई एक स्पेसिफिकली इसी कॉलेज में करने का पीछे कोई कारण अगर आप बता सके. एक्चुअली क्या, मैं अपने बचपन में कॉलेज ज्यादा गया नहीं था. 11th फेल हूँ तो बार बार बोल चुका हूँ, तो मुझे जब जब मौका मिलता है मैं बोलता हूँ कॉलेज में इवेंट कर लिया करो. आई ऑल्सो फील लाइक आई एम अ यूथ आइकॉन एवरी टाइम आई कम हियर. नहीं यार, ये डिसीजन मेरा नहीं है. हालांकि मैं समझ सकता हूँ क्यों, बिकॉज टुडे लाइक आई सेड द शो इज अबाउट न्यू पीपल टॉकिंग अबाउट न्यू थिंग्स दैट परहैप्स यू नीड द राइट ऑडियंस टू स्प्रेड द वर्ड. एक इन्वायरमेंट और माहौल भी थोड़ा कैजुअल हो जाता है जब आप यूथ के साथ जुड़ते हो. व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट थिंग्स दैट परहैप्स जो युवा पीढ़ी बात करना चाहती है, तो समटाइम्स यू स्टार्ट एंड सेट अप एन एन्वायरमेंट ऑफ कैजुअलनेस. एंड आई थिंक नो बेटर प्लेस देन अ कॉलेज हैंग आउट टू फील कैजुअल. और मेरे साथ जो आगे बैठे हैं, ये सब अभी भी लगते हैं कि कॉलेज जाते हैं, खैर मैं नहीं लगता. So I think it makes complete sense to pitch it in the world that it's set in. Why would you want to have this at a hotel or a restaurant or a place? I think it just aligns nicely. And आपको कॉलेज पसंद नहीं है? नहीं, मुझे बहुत पसंद है. दूसरा सवाल ये कि जब ये सारी सिचुएशन से आई एम श्योर हर लड़का हर लड़की गुजरता है, जब आप गुजर रहे थे तो आपके पीछे स्ट्रेंथ बनकर कौन खड़ा था, कैसे इस सिचुएशन को आपने पर्सनल लेवल पर डील किया होगा किसी भी सवाल को लेकर? देखिए, जैसे मैंने कहा, आई हैव बीन स्लाइटली फॉर्चुनेट लिविंग इन अ सिटी लाइक मुंबई एंड इन द प्रोफेशन दैट माय फैमिली इज इन. देयर इज अ लॉट मोर कॉन्वर्सेशन दैट्स हैपेंड ओपनली बिकॉज़ वी डील विद अ लॉट ऑफ दीज थिंग्स व्हेन इट कम्स टू इवन मटीरियल, लाइक व्हेन वी मेक फिल्म्स, व्हेन वी स्पीक अबाउट इट. सेक्स एज अ टर्म हैज इवॉल्वड ऑन सेल्युलॉइड, ऑन प्लेटफॉर्म्स, ऑन टेलीविजन टुडे. इट्स नॉट सच अ बिग टैबू व्हेन इट कम्स टू मे बी क्रिएटिव पीपल, बिकॉज वी डू नॉट टेक इट सो हैवी. When we discuss it, you know, it's a little more simple. It is an act. That is all it is. Eventually, we can cut it down to basics. So I think in an environment that I have grown up in, my mental health was never suffering because I could not go up to my mother and speak about it, or vice versa, where my mother or my father could not speak about things. I'm lucky. I do feel I'm in the minority in that. Exposure to some degree helps. So when you talk about things, you're willing to confront certain people about it. But kahin na kahin, I think just the fact that I grew up in a city slightly helped, and then having a family that is working in this profession slightly helped. So like I said, that's the favoring of luck that I got. Sabko wo nahi milta. So when you have shows like this, when you talk about, like for me to sit and freely speak about sex with, let's say how many today, we are in a college that's predominantly girls, am I right? So all of you all are here who study here. There are about 100 women sitting here. As a man, I'm talking about sex. I'm talking about the right to abortion. I'm talking about contraceptives. I'm talking about saying no. I'm talking about a man behaving themselves with a woman. These are topics that I never imagined many years back that even me at a creative level can sit and be so comfortable. But today I feel that way because mera culture waisa raha hai, aaj ki duniya waisi hai. So kahin na kahin I got lucky that I had a foundation with my family being there.
अर्जुन हेलो हू स्पीकिंग हेलो जी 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 सर अर्जुन मेरा सवाल आपसे है जी हमारे देश की जो आइडेंटिटी है कहीं ना कहीं हमारा जो स्ट्रॉन्ग कल्चर है इसी क्या, क्या कल्चर है सर शादी से पहले सेक्स नहीं होना चाहिए जी आप क्यों ऐसा मानते हैं कि शादी से पहले या शादी के बाद मल्टीपल पार्टनर्स हो या हम ओपन सेक्स कर सकते हैं क्योंकि हिंदुस्तान की आइडेंटिटी यही है एक आदमी एक वुमेन हम एक बार जीते हैं एक बार मरते हैं शादी भी एक ही बार करते हैं ये आइडेंटिटी किसने बनाई शाहरुख खान ने और हमारे देश की कहीं ना कहीं हिंदुस्तान की आइडेंटिटी तो नहीं है सदियों से हम यही देखते आ रहे हैं हमारे देश में सर आप सदिया बोल रहे फिर आप शाहरुख सर बोल रहे शाहरुख सर नहीं नहीं वो आगे प्रमोट कर रहे हैं सर उनको नहीं ऐसा मैं नहीं मानता शाहरुख सर ऐसा कुछ प्रमोट नहीं, तो नहीं आप मानते हैं मल्टीपल पार्टनर्स होना अच्छी बात है मेरा सवाल सिंपल है आपने जो सवाल पूछा है वो आपने बहुत लंबा पूछ लिया पहली बात तो आपने कहा बिफोर सेक्स बिफोर मैरिज आफ्टर मैरिज देखिए एक इंसान की एक जिंदगी जो होती है उसमें कई चढ़ाव आते हैं कई पढ़ाव आते हैं यू मीट लॉट्स ऑफ पीपल यू एक्सप्लोर लॉट्स ऑफ रिलेशनशिप्स व्हेन यू डिसाइड टू गेट मैरिड इट इज अ बिगर डील देन परहैप्स नॉट बीइंग मैरिड बीइंग इन अ रिलेशनशिप इज अ बिगर डील बट नॉट एज बिग एज मैरिज देयर आर प्रोसेसेस टू रीचिंग दैट स्टेज Before that, if you are curious, you want to discover life, आप उस पहले इंसान से मिलकर ये नहीं डिसाइड कर सकते इसी से शादी होगी कैसे पता वो सही हो आपके लिए गलत हो इस तरह नहीं कि किस तरह का इंसान है कि आपकी ट्यूनिंग है या नहीं उसमें प्यार हो शायद थोड़ा प्यार कम हो आपको लगता है प्यार ज़्यादा हो आप 19 साल 18 20 साल की उम्र में क्या जानते हो प्यार के बारे में कई बार आपको लगता है ये आशिकी है वो शिद्दत वाली मोहब्बत है फिर पता लगता है नहीं यार हमें अपने करियर पर ध्यान देना है या फिर ये रिश्ता नहीं निभा पाएंगे बिकॉज इसमें सर्टन चीज़ें हैं जो वर्कआउट नहीं हो रही दैट्स अलाउड वाई इज दैट नॉट अलाउड इट इज सी व्हेन यू आप जब ऐसे सवाल करोगे कि मल्टीपल पार्टनर्स ये कोई वीडियो गेम तो नहीं है तो सवाल बदलना पड़ेगा जवाब तो बहुत लॉजिकल है जी कहाँ जी इंस्टेंट बॉलीवुड जी बोलिए जी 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 पहले मैं बहुत मोटा बहुत परेशान था या आप आई थिंक सो यू आर अबव 100 एट दैट पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम 140 के या तो आपने कभी यू नो आपने भी खुलकर बात की थी उस वक्त या यू आर आल्सो यू नो फेसिंग कि अभी मैं किस तरह से बात करूं या यू वांटेड टू कम इनटू फिल्म्स लेकिन यू नो थोड़ा बिकॉज ऑफ द वेट शर्मा रहे थे ये भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है हमारे हमारे कहीं ना कहीं कल्चर में क्या है ना वो हम लोग आके बोल देते अरे यार थोड़ा मोटा हो गया और फिर चले जाएंगे और सडनली बोलेंगे हेल्दी हो गया ना थोड़ा सा और फिर लोग तो वो आप यू डोंट रियलाइज दैट इट अफेक्ट्स यू आज भी और मैं ये नहीं कह रहा कि आई एम ओवर इट बिकॉज इन माय हेड आई एम स्टिल एन ओवरवेट पर्सन आज भी अगर कोई मुझे कह देता है कि यार अरे यू पुट ऑन लिटिल वेट वो मुझे बहुत अफेक्ट करता है बिल्कुल करता है बिकॉज मेरा प्रोफेशन है वो एक तरफ है लेकिन मेरी मानसिक संतुलन को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है बिकॉज मैं शायद 12-14 साल की उम्र से ये डील कर रहा हूँ आई पुट ऑन वेट व्हेन माय पेरेंट्स स्प्लिट अप And that is something I've spoken very openly about. I started eating as an emotional vacuum. अब ये चीज़ आज मैं बोल सकता हूँ आपके सामने बिकॉज मुझे लगता है लोग समझ पाएंगे शायद 20 साल पहले यहाँ के बोलता तो कोई समझ नहीं पाता तभी उस समय थैंकफुली आई वॉज वेरी हैप्पी ईटिंग एंड आई वॉज वेरी हैप्पी बींग इन माई ओन बबल माई हेल्थ सफर्ड आई हैड एस्थमा बिकॉज ऑफ दैट आई कुडंट टेक केयर ऑफ माई सेल्फ आई रिकवर्ड फ्रॉम दैट एंड आई डिसाइडेड आई वॉन्ट टू परस्यू अ प्रोफेशन सो आई लॉस्ट वेट A lot of people don't get that motivation that their profession makes them lose weight. You know, you still end up working 9 to 5. आपको वो motivation नहीं मिलती. I did suffer, but मेरे profession के वजह से जो मेरी चाहत थी, I pushed myself. I suffered a lot, definitely. I keep saying this. You have family members, you have friends around, but eventually they can only understand and do so much. You have to get up and do something. The obesity is concerned. I always say this. People can only support you. They cannot do anything for you. It is a taboo subject in our country also because a lot of women are told if you look this way, nobody will marry you. Yeah. But unfortunately, not enough men get told that. They should. If that is the case, then it should be equal. But I do believe this and I really, really say this from the bottom of my heart. We have to learn to be kind to people. When they are going through something, try and understand. That's very important. Wo bahut zaruri cheez hai. We are not kind enough to understand why a person is the way they are or what could be the reason. I have health issues, like I'm sure you do, we all do. But कोई मुझसे ये सवाल पूछेगा नहीं क्योंकि मैं एक्टर हूँ तो मेरा काम है बट अगर मैं नहीं होता मैं उम्मीद करता कि मेरे दोस्त जानने की कोशिश जरूर करे यार वाई यू लाइक दिस यार वट हैपेंड इज द समथिंग बॉदरिंग यू वी सी यू ईटिंग डिफरेंटली नाउ जब मौका मिलता है वी सी यू ईटिंग बर्गर्स एंड फ्राइज एंड पिज्जाज
is there some, you have to be there for each other. I perhaps didn't need it in that sense because mera profession ban gaya wo ki mujhe actor banna hai to main ekjut hoke lag gaya tha. Hamare aapas mein jab hote hain, anybody that is going through, whether it is obesity or any other things that we speak about, you need people to be there for you and ask you and help you and encourage you. Phir hi aapko wo milta hai kuch karne ka. आप एक बार फेल होंगे, दो बार फेल होंगे, तीन बार फेल होंगे, लेकिन आपके आसपास अगर सही लोग होंगे तो कहीं ना कहीं आप वो धक्का ले ही लोगे आगे बढ़ने का. सो आई रियली फील इट्स अ लॉट टू डू विद बीइंग सपोर्टिव टू पीपल हु आर गोइंग थ्रू स्टफ. व्हेन आई वाज ओवरवेट आई हैड गुड पीपल अराउंड मी, सो आई वाज एबल टू पुश. अच्छा, ये जैसे खुल के बोल है इसीलिए वन मोर क्वेश्चन. एक्चुअली रिसेंटली उसको वरना नहीं पूछते आप सवाल. नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे ये थोड़ा मौका और प्लेटफॉर्म है और दस्तूर है, यू कैन से. एट प्रेजेंट स्टेज व्हाट योर रिलेशनशिप विद मलाइका, यू आर गोइंग ऑन. We'll switch. I would like to stick to what we've come here for. That okay, now everybody, questions for the cast of MTV Nishedh season 2. Please shoot your questions. आप खुल के सवाल इन सब से भी. Our cast is looking for your questions. Instant Bollywood से आप आए हो सर. नहीं, मैं कह रहा हूँ आप इंस्टेंट बॉलीवुड से आए हो. आप मुझसे सवाल जरूर पूछोगे और वो सर आंखों पर मैं आपका जवाब दूंगा, लेकिन यहाँ पे इतने सारे न्यू कमर्स है, आप उनसे भी एक सवाल पूछ के देखो पहले, फिर उसके बाद हम बात करेंगे. आपने मुझसे सीधा तीखा सवाल पूछ लिया. आप सबसे पूछिए ना सवाल. अर्जुन कपूर जी का सिचुएशन कैसे हो सकता है? अभी अर्जुन सर के साथ Q&A वी आर डन नाउ, प्लीज आस्क क्वेश्चंस टू द कास्ट. आप सवाल सोच लिए फिर इनसे पूछ लिए. हेलो जी सर. जी सर जी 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 आज अगर कोई उनको बोलता है कि भाई ये तेरे लिए सही नहीं है, तू मत देख, उनके फ्रेंड्स है, उनके पेरेंट्स है, उनके कोई वेल विशर्स है, जी जी जी, वो उनके मन में नहीं आता, वो बोलते तू हमसे, आपको क्या पता है, हम लोग आजकल के यूथ है, हमें सब पता है, आज के कॉलेज स्टूडेंट्स है जी, स्कूल के स्टूडेंट्स है जी, तो उसके बारे में मैं आपसे और जो पूरी टीम बैठी है उनसे कुछ पूछना चाहूँगी. उनको आप क्या बोलना चाहोगे कि उसका सोशल मीडिया जो है वो अपनी हेल्प के लिए जी, हमें आगे इन्फॉर्मेशन क्या मिले, क्या है क्या नहीं, तो उसका इस्तेमाल कहाँ तक होना चाहिए और किस हद तक होना चाहिए? आई थिंक मैंने बहुत सवालों का जवाब दिया है, खुल के दिया है. आई थिंक दिस इज अपॉर्चुनिटी बिकॉज़ दे आर आल्सो कनेक्टेड टू द यूथ, सो आई वुड लाइक इट इफ ऑल ऑफ देम आल्सो आंसर सम क्वेश्चंस. थैंक यू सो वेरी मच अर्जुन. एंड नाउ एवरीबॉडी प्लीज आस्क योर क्वेश्चंस टू द कास्ट. वी आर डन विद क्वेश्चंस विद अर्जुन. या आई हैव अ क्वेश्चन. एक्सक्यूज मी गाइस, कैन वी हैव द माइक, दे वांट टू आस्क द क्वेश्चन टू द कास्ट. एक्सक्यूज मी. या आई सर उनका सवाल पेंडिंग है तो पहले उनका जवाब दे देते हैं. जी जी. Yeah, उनके कुछ सवाल ऑलरेडी पेंडिंग है कुछ लोगों के, तो पहले वो जवाब देते. या हाय, आई हैव अ क्वेश्चन फॉर द कास्ट ऑफ द शो. आई वांट टू नो हाउ मच डू यू रिलेट विद दिस शो विद द एमटीवी एंड एनी रियल लाइफ एक्सपीरियंस दैट यू वुड वांट टू शेयर ऑल द कास्ट. इफ यू कैन आंसर दिस क्वेश्चन, हाउ मच डू यू रिलेट विद दिस शो. कैन आई स्टार्ट? या श्योर. ओके, सो आई वेरी मच रिलेट टू द शो. आई थिंक दैट्स द ओनली रीजन व्हाई आई सेड यस टू द शो. As an actor, when you get an opportunity, जहाँ आपको लोगों को aware करने को मिलता है through a show, through your work, and you are getting paid for it, the best thing. So, why would you say no to it? And मुझे personally, coming from a small city like Jammu Kashmir, तो वैसे भी आपको पता है पहले ही बहुत backward चल रहे हैं हम, तो वहाँ से आके मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सी चीज़ें थी जो मैं अपने parents के साथ discuss नहीं कर पाई. काफ़ी चीज़ें, we rub under the carpet. We don't talk about it, whether it's in college or school with our teachers or parents or cousins. We don't talk about it. So coming down to Bombay gave me a feeling where I met people and I saw the culture and how people evolve. And I thought that, you know, a show like this is a must for me because main kafi had tak is show se change hui hu. So
please guys watch it. It's a must with your family. All need to watch it together. Please don't be ashamed. Anyone else want to answer from the cast? Yeah, main isi cheez mein thoda sa aur add up karna chahunga. मुझे जब इस शो की बात चल रही थी तो मैंने सीजन वन देखा और कुछ कुछ पॉइंट्स थे जहाँ मैं थोड़ा सा अनकंफर्टेबल हो गया एज एन एक्टर, जो मैं हूँ, जो मैं इंसान हूँ. लेकिन सीज़न टू में वही चीज़ें करते वक्त मुझे बिल्कुल शर्म नहीं आई. या मैं बिल्कुल ओपनली बात कर सकता हूँ किसी भी चीज़ के बारे में. सो या आई रिलेट अ लॉट बेसिकली विद सीज़न टू. थैंक यू. सो मैं भी इसको स्ट्रांगली रिलेट करता हूँ क्योंकि मैं भी एक बहुत बहुत छोटा शहर तो नहीं, लेकिन जैसे कि मैं इंदौर से हूँ, इंदौर भी एक बहुत बड़ा शहर है. बट वहाँ पर भी जो सोसाइटी है वो आपके आस पड़ोस के हिसाब से चलती है. सो उनकी जो आइडियोलॉजी है, उनकी जो सोच है, उसके हिसाब से हमारे घर वाले बहुत ज़्यादा इफेक्ट होते हैं. और वो हमेशा ये नहीं सोचते कि जो भी ये बंदा है यहाँ, मतलब एनीथिंग, जो भी चीज़ है वो हमें कैसे इफेक्ट करेगी, वो हमें डायरेक्टली इफेक्ट करेगी या हमें सोसाइटी के थ्रू इफेक्ट करेगी. तो वो एक बहुत बड़ी चीज़ है. इसलिए शायद ये बहुत एक स्ट्रॉन्ग कंसेप्ट था जो मुझे करने में बहुत मज़ा आया. और मैंने जैसे ही मेरे पास ये ऑडिशन आया और मैंने वैसे के वैसे ही ऑडिशन दिया और एक बार में मुझे पूछा गया और मैंने हाँ कर दिया. सो इट्स लाइक हम भी बताना चाहते हैं कि दिस इज़ अ वेरी स्ट्रॉन्ग टॉपिक. Everyone should know about it. Correct. Okay, on that note, we'll take one last question, then we'll do the photo op. One last question, please. I just want to answer, how does it feel to be a part of the show like MTV Initiate 2? And what bring forth the social taboo topics? I think I have, yeah, please. Hello. Taboo, matlab, हम यहाँ हम लोगों ने कुछ टॉपिक्स कवर किए हैं, बट इसके अलावा बहुत सारे टॉपिक्स हैं, राइट? हम सबके लिए टैबू अलग हो सकता है. मेरे लिए कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मेरे को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करती है, पर शायद मेरे पार्टनर को या फिर मेरे और फ्रेंड्स या फैमिली के लोगों को वो इफेक्ट ना करती हो, ठीक है? तो पहली बात ये है कि जब हम इन चीज़ों के बारे में बात नहीं करते हैं, ठीक है, तो हमें लगता है कि दिस इज़ ओके, ऐसे ही होता है, ऐसे ही होना भी चाहिए. पर जब हम बात करना शुरू करते हैं तो लगता है कि नहीं, हम लोग गलत थे. और जब तक हम खुद नहीं स्टार्ट करेंगे वो कभी स्टार्ट होगा ही नहीं. जैसे हम लोग, मैं यहाँ पर रहती हूँ, मैं यहाँ पे क्या पहनने वाली हूँ, मैं क्या नहीं पहनने वाली हूँ, मेरे पिक्चर्स, मेरी एवरीथिंग, मेरे लाइक कोसों दूर बैठे घर पे, मैं दादरी से आती हूँ, ग्रेटर नोएडा के पास एक छोटा सा कस्बा है, राइट? तो वहाँ पे बैठे हुए आंटी, अंकल, चाचा, ताऊ सबको इफेक्ट करता है. मैंने क्या पहना है, मैं किन के साथ घूम रही हूँ, अच्छा मैंने पार्टी में गई थी तो मेरे हाथ में विस्की थी या मॉकटेल थी, मॉकटेल में क्या मिलाया, उनको ज़रूर जानना है. तो आप समझ रहे हैं, वो चीज़ें जो उनको जानना है, मुझे बताना नहीं है, राइट? और इस शो में जो हम बात कर रहे हैं, यहाँ सिर्फ मैरिड कपल्स और अनमैरिड कपल्स या फिर कुछ चीज़ों के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ बहुत सारी चीज़ें इन्वॉल्व है इस पूरे शो में. आप शो देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, ओ शिट, हमने बहुत छोटी चीज़ें देखी हैं प्रोमो में या फिर छोटी सी क्लिपिंग में. आप शो को देखेंगे सब समझेंगे कि नहीं, आपके लिए वो शो बहुत अलग तरीके से इफेक्ट करेगा और दूसरा बंदा जब देखेगा तो उसके लिए बहुत तरीके से इफेक्ट करेगा. बिकॉज मेरे लिए जो है वो आपके लिए नहीं है, जो आपके लिए है वो मेरे लिए नहीं है. सवाल जवाब. इंटरेस्टिंग आंसर, वेरी इंटरेस्टिंग आंसर. आई थिंक वी हैव गॉट ऑल द आंसर्स नाउ. जस्ट टू ऐड टू दैट, मैंने एक फिल्म की थी कियान का. आज भी लोग मुझे आके बोलते हैं, यार इतनी बड़ी चीज थी कि एक हाउस हस्बैंड बन गया और यू एम्पावर्ड योर, मतलब हु एम आई टू एम्पावर एट द एंड ऑफ द डे इन देयर रिलेशनशिप ऑल्सो टू सम डिग्री वही देखा जाता है. तो चाहे बड़ा शहर हो या छोटा कस्बा हो, आज भी सोसाइटी में कुछ चीज़ें हैं जो बहुत बड़े तरीके से देखी जाती है कि यार औरत काम करेगी तो बच्चा कब पैदा करेगी. दैट इज व्हाट द क्वेश्चन इज. आई वुड लाइक टू से दिस, आई एम 37, आई एम नॉट मैरिड. It's quite an old age by Indian society standards to not be married, correct? So there is a lot of conversation about what? Not about my work. When am I getting married? because that is how conditioning is. It is not one person's fault. It is conditioning in society about so many things. So I think what's interesting, show ke zariye conditioning har aadmi ki alag hoti hai, kis level pe hoti hai. That also I think will be interesting to for people to gather how they see it. When I did a film like Sandeep aur Pinky Farrar, wahan pe
एक औरत जो एम्बिशियस थी उसको नीचा दिखाया जा रहा था, एक मर्द जो एमसीपी था ही लर्न द वैल्यू ऑफ व्हाट इट इज टू बी विद अनदर वुमन दैट ही डज नॉट हैव टू बी फिजिकली इंटीमेट विद बट कैन स्टिल हैव रिस्पेक्ट टू रिस्पेक्ट ईच अदर. That is something that is also a very interesting thing that in our country we don't sometimes understand the dynamic of respect. Doesn't have to be anything but just having equal conversation. Yes. There are so many small things that I'm sure through this show and the films that we do is one thing, but today we are talking about the show. I just use mine as an example because sab relate kar payenge. Inki kahani mein wahi kahani hai agar aap dekhe. Yeah. Kahin na kahin wo 100 baat ki ek baat wali jo baat hoti hai na ki aap Kian ka dekh lijiye ya inki kahani dekh lijiye. Wo charcha wahi ho raha hai chahe wo chote shahar mein ho. या दिल्ली के गुड़गांव के कोने में हो. सो इट इज वन एंड द सेम थिंग एंड दैट इज दैट मींस वो प्रॉब्लम है और वो बात करना जरूरी है अलग अलग तरीकों से. टू स्टेट्स ऑल्सो यस. सो एवरी फिल्म ऑल्सो हैज इट्स बट एट द एंड ऑफ द डे व्हेन यू आर डूइंग अ शो लाइक दिस दे हैव बीन एबल टू टच अपॉन लाइक शी सेड इसके थ्रू कैन विमेन वर्क. वाई डू पीपल हैव एन इशू? वाई शुड इट बी दैट व्हेन दे गेट मैरिड दे शुड हैव किड्स? इफ शी वॉन्ट्स टू मेक अ फिल्म अबाउट सेक्स टू एजुकेट पीपल, वाई इज इट लुक्ड एट यार अच्छे घर की लड़कियां ये बातें नहीं करती? व्हाई दिस सर्टेन कॉनोटेशंस पुट? आई थिंक इट्स फैसिनेटिंग टू नो दैट यू कैन वॉच अ शो एंड सी सो मेनी फैसेट्स टू सोसाइटी वेयर राइट और रॉन्ग वी हैव बीन एजुकेटेड और ब्रॉट अप अ सर्टेन वे. व्हाई कांट वी चेंज द थिंकिंग? एंड इट्स जस्ट अ थॉट, इट्स जस्ट प्रोवोकिंग थॉट्स. एट द एंड ऑफ द डे आप अपने घर पे क्या करो हम फोर्स नहीं कर सकते, लेकिन एक थॉट दे सकते हैं. सो आई थिंक द शो आई होप वर्क्स इन दैट टू क्रिएट अ थॉट. दैट इज ऑल इट इज. सॉरी आई एडेड टू योर. वो क्रिएटिंग अ थॉट ही एक बहुत बड़ा स्टेप होगा. Very rightly said by Sir Arjun Kapoor. Thank you very much. And on that note, I think it's time for us for a photo op. Everybody, yes, media, you can do the photo op. I hope everybody you loved this song. Do watch it again and again. And Khul Ke Bol. Hashtag is Khul Ke Bol. Don't forget that, okay? Looking forward to see a lot of social media posts with the hashtag Khul Ke Bol. And do follow the Instagram handle, right? Everybody give a big round of applause to our cast and Arjun Kapoor. Hashtag Khul Ke Bol. A huge thank you to our ally Arjun Kapoor and all the very best to the cast of MTV Nishedh Season 2. All the very best, everybody. तो एवरीबॉडी आज जो एमटीवी निशेध सीजन 2 की एक झलक देगी जिसमें आपको मिलेगा रोमांस, प्यार और बहुत सारी कहानियां. Once again, everybody, round of applause for Arjun Kapoor. Big thank you. And all the best to the whole country.